તો જે રીતે પાટણ શહેરમાંથી પોલીસે 42,000 કફ સિરપની બોટલ જપ્ત કરી હતી તેની પ્રેસ કોન્ફરન્સ ચાલી રહી છે। આવો સાંભળીએ। जिसके अंदर वो काम करती है और जिसमें सजा का प्रावधान काफी कम है। ऐसी स्थिति में वो दवाएं जिनके अंदर नार्कोटिक्स है या वो दवाएं जो कि साइकोट्रोपिक सब्सटेंस है या फिर कोडीन बेस्ड कफ सिरप, उनके अंदर एनडीपीएस एक्ट के अंदर भी काम किया जा सकता है, जिसमें कि हम लोगों ने पहली बार ये एक्ट लागू किया है, जिससे कि जो लोग भी ये काम कर रहे हैं उन लोगों को सजा का प्रावधान काफी ज्यादा बढ़ जाता है। 10 साल से 20 साल की सजा का प्रावधान हो जाता है। दूसरा, बेल का प्रोविजन नहीं है। अगर कंसर्न अथॉरिटी एफडीए अगर एक्शन लेती है तो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अंदर इतना बड़ा पैनल प्रोविजन नहीं होता। तो हमारा मानना यह है कि जब हम लोग मिलजुल के काम करते हैं और ऐसे एक्ट में इनको बुक करते हैं जो कि एक बड़ा सबक इनको दे सके कि अगर आपने कफ सिरप या इस तरह की दवाएं खुलेआम अगर बेची या ऐसे लोगों को बेची जिनकी की उनको जरूरत नहीं है, तो आपको एनडीपीएस एक्ट के अंदर बुक किया जा सकता है। तो दिस इज ए गुड एग्जाम्पल ऑल्सो। सर, बायोजेनेटिक जो है ड्रग्स प्राइवेट लिमिटेड, इसका मैं अभी वेबसाइट पर देख रहा था, हरियाणा के हिमाचल में ठीक ठाक नाम है। तो क्या आप लोग सेंट्रल गवर्नमेंट को लिखेंगे या इसके खिलाफ कोई एक्शन का आप लोग ट्राई करेंगे विदाउट प्रिस्क्रिप्शन? देखिए, अनऑथराइज्ड सेलिंग। यस, आप लोगों ने देखा 29 तारीख को हम लोगों ने पाटन के अंदर 37,000 टैबलेट पकड़ी और उसके दूसरे दिन ही नेक्स्ट डे ही हम लोगों ने फॉलो अप के अंदर उन दोनों बड़े लोगों को अरेस्ट किया। न केवल अरेस्ट किया बल्कि माल के साथ अरेस्ट किया, उनके गोदाम से और गाड़ी में लेके जो भागने की कोशिश कर रहे थे। अभी जो थर्ड एक्शन है वो थर्ड एक्शन ऑफ कोर्स फॉलो अप एक्शन है, जिसमें कि हम लोग उसकी तह तक पहुंचेंगे। जिसने ये बनाया है उसके ऊपर भी एक्शन होगा, वो आगे के काम है। और कितने लोग काम शुरू हुआ है, अभी काम शुरू हुआ है। देखिए, जो इम्पोर्टेंट आदमी था अहमदाबाद का मेन डिस्ट्रीब्यूटर किया है, तो उसके पास काफी ऐसी चीजें थी कि ऑलरेडी वो अरेस्ट हो चुका था।